हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप यू ऑल आर डूइंग गुड। वेलकम टू द प्लेटफॉर्म। सो गाइस, जे एंड के लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से जो एग्जामिनेशंस हुए थे रिसेंटली, रिटन एग्जामिनेशंस हुए थे। जो जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम हुआ था, जूनियर स्टेनोग्राफर का एग्ज़ाम हुआ था, उसका रिटन टेस्ट कंप्लीट हो गया था। और अब कंप्यूटर टेस्ट, टाइपिंग टेस्ट की डेट्स आउट हो गई हैं। आपको मैं पूरा प्रोसेस इस वीडियो में दिखाऊंगा और नोटिफिकेशंस में आपको कंप्लीट डिटेल्स दी गई हैं, कैसे आपको टेस्ट जो है टेस्ट कैसे होगा, उस टेस्ट का पैटर्न क्या रहेगा और आपको क्या करना है, क्या टाइप करना है। ठीक है, सारी डिटेल्स उसको नोटिफिकेशन में दी गई हैं। तो आपकी एग्जामिनेशन डेट रिलीज़ होगी, आप अपनी एग्जामिनेशन डेट चेक कर सकते हैं। डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताया गया है कि डॉक्यूमेंट आपको कौन से कैरी करने हैं। ठीक है, तो सारी डिटेल्स नोटिफिकेशन में है। मैं आपको यहाँ इस वीडियो में सारी चीज़ें शेयर करूँगा। और अगर आप पीडीएफ चाहते हैं तो टेलीग्राम ग्रुप से मैथ्स एकेडमी MATS एकेडमी करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। सो कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट डेट्स आउट हो गई हैं, अभी मैं आपके साथ सारी नोटिफिकेशन शेयर करूंगा। सो नोटिफिकेशन शेयर करने से पहले आपको ये बता दूं, अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर ले चैनल को। और गाइज, अगर आप खुद का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं या कोई स्कॉलरशिप की अपडेट चाहते हैं तो मैंने प्लेलिस्ट ऑलरेडी जो है अराउंड 30-32 वीडियोस अपलोडेड है। बहुत सारी स्कीम्स जो गवर्नमेंट, जम्मू एंड कश्मीर गवर्नमेंट ने आपको एम्प्लॉयमेंट जनरेट करने के लिए, ठीक है, आपको सेल्फ एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करने के लिए बहुत सारी अच्छी खासी स्कीम्स अवेलेबल हैं। आप जाके वीडियो चेक कर सकते हैं, प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और अगर आप स्कॉलरशिप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ जाके प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, उसमें कई सारे फ्री में कोचिंग इंस्टीट्यूट्स आपको फ्री यूपीएससी की कोचिंग, नीट की कोचिंग और जेई की कोचिंग फ्री में करा रहे हैं। तो प्लीज़ जाके लास्ट डेट से पहले ही आप अप्लाई कर लीजिए उन सब स्कॉलरशिप्स के लिए। तो चलिए, अब मैं डायरेक्टली लेके चलता हूँ आपको ऑफिशियल साइट पे। ये ऑफिशियल साइट है जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की। इस पे ही आपको जो एग्जामिनेशन डेट्स आई हैं वो मिल जाएंगी। तो यहाँ पे जो पहला ही आपको नोटिफिकेशन दिख रहा है, ठीक है, एग्जामिनेशन ऑफ द कैंडिडेट्स हु हैव अप्लाइड फॉर द पोस्ट ऑफ स्टीनो टाइपिस्ट। ठीक है, इस पे आपको मोर पे क्लिक करके आपको यहाँ पे पीडीएफ ओपन हो जाएगा। मैंने ऑलरेडी इसको ओपन किया है तो मैं इसको यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स, अगर आपने इसमें अप्लाई किया है तो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पे दी गई हैं। यहाँ पे आप देख रहे हैं नोटिफिकेशन है डेटेड 16/8/2021 की है। ठीक है, हेयर बाय डिक्लेयर इन्फॉर्मेशन ऑफ ऑल कैंडिडेट्स हु हैव अप्लाइड फॉर द पोस्ट ऑफ स्टीनो परसुएंट ऑफ द एडवर्टीजमेंट नंबर 1 ऑफ 2021 issued shorthand and computer based typing test shall be conducted on dates जो आपको नीचे नोट एनेक्स 1 में दी गई हैं। ठीक है, इंस्ट्रक्शंस फॉर द शॉर्ट हैंड टेस्ट क्या रहेगा, आपको ये इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे दी गई है। आपको इन इंस्ट्रक्शंस को, ओके, द टेस्ट शैल बी, यहाँ पे एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, 10:30 बजे टेस्ट स्टार्ट होगा। ईच डे ऑफ द टेस्ट हर कैंडिडेट शैल रिपोर्ट एट द वेन्यू, 1 घंटा पहले वेन्यू में पहुँचना है। कैंडिडेट शैल ब्रिंग डॉक्यूमेंट्स अलॉन्ग विद देयर सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी। सो जो डॉक्यूमेंट आपको मांगे गए हैं उनकी सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपी भी लेनी होगी। आइडेंटिफिकेशन के लिए ये सारे डॉक्यूमेंट्स में से आपको एक कैरी करना होगा। इलेक्शन और आधार कार्ड तो दोनों आपके पास होंगे, तो आपको इन सब में से एक कैरी करना है। एसओपीज आपको फॉलो करने हैं, नो टीडी। और फॉर्मेट ऑफ द टेस्ट, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो यहाँ पे है, फॉर्मेट क्या रहेगा टेस्ट का। ठीक है, कैंडिडेट्स विल बी डिक्टेटेड, एक पैराग्राफ आपको दिया जाएगा, डिक्टेट किया जाएगा इन इंग्लिश, जिसमें 300 वर्ड्स होंगे। ठीक है, इन 5 मिनट्स, तो 5 मिनट में आपको ये डिक्टेट किया जाएगा। एंड देन कैंडिडेट शैल टेक डिक्टेशन शॉर्ट हैंड, आपको डिक्टेशन शॉर्ट हैंड में ट्रांसक्राइब करनी होगी द सेम ऑन द कंप्यूटर इन 10 मिनट्स। ठीक है, 10 मिनट में 10 मिनट का टाइम आपको मिल जाएगा। अब आपकी डिटेल्स जो हैं डेट और टाइम की, तो वो यहाँ से आपको साथ में आपको सेंटर भी यहाँ पे दिया गया है, रोल नंबर वाइज डिटेल्ड इंफॉर्मेशन
including date of the test and address of the venue are available on the official website JK Legal Service Authority। तो ये है आपकी सारी डिटेल्स। ओके, ये है आपका एनेक्शन 1 जो आपको ऊपर देखने को अभी मिल गया। तो शेड्यूल फॉर द कंप्यूटर बेस्ड शॉर्ट हैंड टाइपिंग टेस्ट ऑफ द कैंडिडेट्स हु हैव अप्लाइड फॉर द पोस्ट ऑफ स्टेनोटाइपिस्ट इन द जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी परसुएंट एडवर्टीजमेंट नंबर। हाँ, ये है यहाँ पे कैंडिडेट्स ऑफ जम्मू प्रोविंस एंड कैंडिडेट्स ऑफ कश्मीर प्रोविंस। यहाँ पे रोल नंबर आपको दिया गया है, रोल नंबर फ्रॉम से लेकर टू तक। तो ये आपका रोल नंबर यहाँ से शुरू होता है, यहाँ तक का रोल नंबर है, ठीक है। और ये स्टेट जुडिशल एकेडमी कहाँ पे आपका फॉर कैंडिडेट्स ऑफ जम्मू प्रोविंस वालों के लिए जो जम्मू से हैं उनको एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे दिया गया है, ठीक है। फॉर कैंडिडेट्स ऑफ कश्मीर प्रोविंस स्टेट जुडिशल एकेडमी श्रीनगर में आपका टेस्ट होगा 8 को, ठीक है, 8/9/2021, ठीक है। फिर यहाँ पे एक और रोल नंबर जो इसके बाद रोल नंबर्स है इनका 9th को होगा सेम सेंटर्स पे। फिर यहाँ पे 10th को एग्ज़ाम होगा, एक मिनट, हाँ, यहाँ पे आपको 10th को एग्ज़ाम होगा, ये रोल नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है, सेम सेंटर। 11th को टेस्ट होगा, ठीक है, ये रोल नंबर्स यहाँ पे दिए गए हैं। और फाइनली जो होगा 13th को आपका टेस्ट रहेगा, ये रोल नंबर्स यहाँ पे दिए गए हैं सेम सेंटर्स पे। जम्मू और श्रीनगर डिवीज़न अलग अलग हैं, तो आपको अपना यहाँ से रोल नंबर, टेस्ट सेंटर सब कुछ मिल जाएगा। आपको ध्यान से टेस्ट सेंटर पे जाना है, 1 घंटे पहले जाना है, ठीक है। और टेस्ट सेंटर का पहले पता करना है कहाँ पे है। सो एड्रेस पता होनी चाहिए, तभी आप टाइम पे पहुँच जाएंगे। तो यही इम्पोर्टेंट आपके साथ जो नोटिफिकेशन आ जाया था जेके लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से, क्योंकि बहुत सारे बच्चे इसके बारे में पूछ रहे थे। तो यहाँ पे अब इनका टाइपिंग टेस्ट जो है जूनियर स्टेनोग्राफर का टाइपिंग टेस्ट होने वाला है। डेट्स रिलीज़ हो गई है, कहाँ पे टेस्ट होगा ये भी आपको नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप डायरेक्टली ऑफिशियल साइट से डाउनलोड कर सकते हैं, अदरवाइज आप टेलीग्राम ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सो थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, स्टे ट्यून एंड बेस्ट ऑफ लक।